कभी इस नाव से जिंदगी चलती थी और आज ये बोट हवाओं से बात करती है। आइए देखते हैं कौन है बेस्ट, ओल्ड या न्यू। पुराने जमाने में लकड़ी की नाव इंसान की मेहनत पर चलती थी। चप्पू, धैर्य और अनुभव, बस यही ताकत था। मछुआरे, व्यापारी और यात्रा सब इसी पर निर्भर थे। धीमी थी लेकिन भरोसेमंद और प्राकृतिक के करीब। और आज है ये स्पीड बोट, इंजन की ताकत, हाई स्पीड और लग्जरी। मिनटों में दूरी खत्म, रेस्क्यू से लेकर टूरिज्म तक। हर जगह जहाँ पहले घंटों लगते थे और वहाँ मिनटों लगते हैं। लकड़ी की नाव सादगी और मेहनत थी, स्पीड बोट रफ्तार और टेक्नोलॉजी है। पुराना भरोसेमंद था, नया तेज है। आप किसे चुनोगे? कमेंट में बताएं।